तो गाइस कैसे आप लोग, आई होप सर अच्छे हो। तो गाइस आपका मेरे वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा जो बहुत से लोगों के जो फेसबुक अकाउंट पे एक प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम ये आ रही है कि जैसे वो अपनी यहाँ पर स्टोरी पे क्लिक करते हैं तो वहाँ पर साउंड नहीं आ रहा है। अगर अपने किसी फ्रेंड की भी स्टोरी पे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो वहाँ पे भी जो म्यूजिक बजता है उसकी आवाज़ नहीं आ रही है। तो अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं, आज की वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। तो बस इसे जानने के लिए आपको छोटे से वीडियो को लास्ट तक देखना है। चैनल पर नहीं हुआ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे वीडियो देखने के लिए अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। तो आइए चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर पे चले जाना है। सर्च बार पे यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है फेसबुक। तो हम यहाँ पे फेसबुक सर्च कर लेते हैं सिंपली। अब जैसे यहाँ पर आप सर्च कर लेते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जो आपका फेसबुक अपडेट मांग रहा होगा। अगर अपडेट मांग रहा है तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपडेट पे क्लिक कर देना है और आपको अपने फेसबुक को यहाँ पर अपडेट कर लेना। तो हम अपने फेसबुक अकाउंट को यहाँ पे अपडेट कर लेते हैं। तो जैसे ही आपका यहाँ पर फेसबुक अपडेट हो जाए, अब उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, फिर यहाँ से अब आपको बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपने फेसबुक ऐप पे लॉन्ग टैप करना है, ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पे चले जाना है। फिर यहाँ पर आपको स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आपका क्लियर चैट कर देना है। क्लियर चैट करने के बाद अगर आपको आपके जो फेसबुक आईडी का पासवर्ड याद हो तो क्लियर डाटा पे क्लिक करके आप इस पर डिलीट पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि आपकी जो फेसबुक आईडी लॉग आउट हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से आपको फेसबुक को ओपन करना है, आईडी पासवर्ड डाल के आपको अपने फेसबुक आईडी को यहाँ पे फिर से लॉगिन कर लेना है। अब इसके बाद जैसे ही आप देखिए किसी की स्टोरी पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको साउंड भी शो होगा, आपकी भी स्टोरी पे शो होगा, और आप अगर किसी फ्रेंड की स्टोरी भी क्लिक करेंगे तो उसका भी यहाँ पर आपको साउंड शो होगा। तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं सॉल्व होती तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर आपकी प्रॉब्लम जरूर सॉल्व कर दूंगा। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इस कमाल के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत।